अरे मम्मी रे मम्मी, आज मैं बहुत खुश हूँ। अरे मर गया रे मोटू, मेरे दोस्त मुझे बचा ले, ये मुझे पकड़ कर ले जा रहे हैं। मोटू, मेरा दोस्त जरूर आएगा। वह देखो, मोटू आ गया। अब तुम्हारा सबका कचूमर बना देगा। उसे देखने से पहले मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। अरे बाप रे, ये तो सब मर गए।